Okay, folks, let's start our session. Now, what we are going to do is essentially the numerical aspect of ISLM. Now, I'm expecting you to know the basics, but still I would run you through certain basics which are required for solving the numerical. And the session will be bilingual. That is how I teach. So you need to be good at both English and Hindi to understand the webinar. Now let's start with the questions. The question that I had posted, one of the questions that I had posted in the quiz, so I'll be discussing that question, and then I'll be taking certain questions from both economics honors as well as GE economics. The thing is that I teach this course at Gargi, where this course I teach only unit 4 of this particular course, and which is the most important portion. And this GE course is actually the same with respect to e-commerce. So dono ka course same hai. Questions mein kai baar thoda sa difference aa jata, so that's why I ask you ki aap, if you are in e-commerce then GE ke papers bhi solve kar lo, and if you are in GE then e-commerce ke bhi papers solve kar lo. But numerical is one aspect which will definitely be asked in your examinations, and you should be really thorough with it. And not just one numerical, आपके पास दो या तीन numerical आएंगे. Paper का pattern, कई अलग अलग paper के pattern रहे हैं. In COVID times, paper का pattern होता था कि 6 questions में से 4 questions करने हैं. But usually the paper pattern is out of 8 questions, you have to do 5 questions. At the same point of time, I've also seen a pattern where you have 3 questions, तीनों के तीनों question compulsory हैं, और हर question के अंदर 5 parts हैं, जिनमें से 4 करने हैं. So this is how different patterns are there. Usually econs mein jo hota hai course mein 8 mein se 5 karne hote hain, but again ye upar niche chal sakta hai. Now let me just start the session with the questions that we have. Now let me just annotate on my screen. If you have any questions, folks, then you can go on to the chat box and then type it there. Or you can all, what you can also do is raise your hand and I will unmute you. Okay. Yes, Ronak, this will be there on my website as well as on my YouTube channel. I will just post the link. Now, before that, let me introduce myself, because bahut sare log are new. Kuch log mere students hain. There are a few students of mine. So I am Siddharth and I teach economics at Gargi College. And I'm an alumni of, and I was your age, I'm an alumni of Kirolimal College as well as Delhi School of Economics. And my master's from Delhi School. And I also have a master's in artificial intelligence and machine learning. And apart from Gargi, I also train IAS officers at Labasna. So I'm an adjunct faculty and a guest professor at Lal Bahadur Shastri Academy, where the civil servants are trained. And I also train civil services students in general, the aspirants. So you, on my website, you'll find another course, which is by the name of Aspiring Bureaucrats. Now, with that, let us start with our numerical. Now, this is the numerical that I had put forward in the session, in the quiz portion. Now, अब हमारा जो numerical होगा, जो ये basic numerical होगा, एक आपका ADAS का normal numerical हो सकता है Canadian से, but ये वाला portion का numerical जरूर आएगा आपके पास. And the way to solve it is कि आपके पास दो तीन equations आपको हमेशा याद होनी चाहिए. To solve this simultaneous equation modeling, you need to know certain formulas जो आपको याद, इन्हें अगर आपको वो याद नहीं है तो आप solve नहीं कर सकते बिल्कुल भी. So one is you need to know IS curve ki equation is y is equal to alpha g a bar minus bi. ye aapko equation bilkul rati honi chahiye. Agar aapko ye rati nahi hui hai to you are in deep problem. Why? Because aap क्लास के, आप टेस्ट के अंदर और एग्जाम के अंदर आप इसको डिराइव नहीं कर पाओगे, इतना टाइम नहीं मिलेगा कि आप इसको डिराइव करो. सिमिलरली एलएम की इक्वेशन, एलएम कर्व की इक्वेशन यू नीड टू नो व्हिच इज के वाई माइनस एच आई इज इक्वल टू एम बार बाय पी बार.
दिस इज LM's इक्वेशन विच यू नीड टू नो. अपार्ट फ्रॉम दैट ये अल्फा जी की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए. अल्फा जी इज द मल्टीप्लायर, इज द थ्री सेक्टर मल्टीप्लायर. अगर फोर सेक्टर तक रखा तो फोर सेक्टर मल्टीप्लायर, बट यूजली द थ्री सेक्टर मल्टीप्लायर. अल्फा जी की जो वैल्यू होती है विच इज 1/(1-C), विच इज MPC, 1-T, विच इज योर इनकम टैक्स. ठीक है, सो दिस इज दीज ऑल वैल्यूज यू शुड नो. बट रिमेंबर यहां पर ये जो टी है, लेट मी जस्ट एनोटेट विद अ डिफरेंट पेन, ये जो टी है ये टी इज योर इनकम टैक्स. एंड अगर ये टी ए बार दे रखा है तो वो आपका ऑटोनॉमस टैक्सेस है. ऑटोनॉमस टैक्सेस जो हैं वो ए बार में से माइनस होते हैं. रिमेंबर दैट वो ए बार का पार्ट होते हैं, वो इसका पार्ट नहीं होते हैं. सो विद दिस यू शुड नो ऑल ऑफ दीज इक्वेशंस. आई होप ऑल ऑफ यू नो. किस किस को याद है इक्वेशंस? कैन यू रेज योर हैंड्स? Great. So you should know these equations, folks. If you are still confused with this equations, I'm sorry that there is a very high chance that you would have to repeat this paper next year. Okay, and this is just the starting. In your next semester, I'll be taking much more technical courses. Most of your seniors know me. So you can ask them the papers that I take. I take data analysis as well as in fourth semester, I take econometrics. So this is just the beginning of the technicality that is there in Eco Honors. So you should be well versed with mathematics as well as with all these algebraic terms. Now, starting other thing that you should know in case of ISLM is that the equation of Y star. Now, जो हमारा ISLM का इक्विलिब्रियम होता है, ठीक है, इसमें जो I star है, I call this as I star and I call this as Y star. इस Y star की जो इक्वेशन है यह आपको याद होनी चाहिए. The equation for this Y star is gamma into A bar plus B by H gamma into M bar by P bar. यह आपको इक्वेशन याद होनी चाहिए. Make sure that you write it down. You write it down 10 times so that you remember it. ठीक है. So as I tell my students, GE students, आप कुछ भी करो, आप इसका tattoo करवाओ अपने हाथ पे. I don't care, but आपको ये equations याद होनी चाहिए. Similarly, आपके पास I star की equation है. ठीक है. I star की equation मुझे खुद भी याद नहीं रहती है, but for that matter मुझे याद रखने की ज़रूरत नहीं है. So let me just show it to you, I star ki equation. Yeah. There you are. See this? Yeah, I star ki equation aapki. Gamma into K by H A bar and gamma into H into alpha G M bar by P bar. ये आपको equation याद होनी चाहिए. This equation you should remember. And the other equation that is there. I think there is a hand raised. Let me see who is it. Yes, Bhanu Pratap. If you have any questions, you can type it out, Bhanu. Okay. Yes. So, ये आपको इक्वेशन याद होनी चाहिए. दूसरी इक्वेशन जो मैं आपको याद करने के लिए बोल रहा हूँ वो आपको मैं ये वाली बोल रहा हूँ. दिस इक्वेशन, ये अभी मैंने आपको इक्वेशन बताया, और ये वाली इक्वेशन. ठीक है, ये आपको दो इक्वेशन याद होनी चाहिए बिकॉज यू विल बी आस्क्ड इन योर एग्जामिनेशन टू फाइंड आउट दी वाई स्टार एंड आई स्टार. दूसरा एक तरीका है कि आप y निकाल दो तो उसके बाद IS या LM की इक्वेशन से आप i निकाल सकते हो. दैट यू कैन ऑल्सो डू. अगर आपको ये i स्टार की इक्वेशन नहीं याद है, बट y स्टार की तो आपको इक्वेशन याद रखनी ही पड़ेगी. देर इज नो वे आउट ऑफ इट. ठीक है, सो दैट यू कैन डू. i स्टार का आप दूसरा आप एक शॉर्टकट यूज कर सकते हो. देन नाउ द अदर थिंग दैट यू नीड टू रिमेम्बर इज, अब ये गामा की वैल्यू क्या है. गामा इज अल्फा जी 1/(अल्फा जी के बी बाई एच. ये भी आपको याद रखना पड़ेगा. दिस इज अनदर थिंग दैट यू नीड टू रिमेम्बर विच इज गामा की वैल्यू. ठीक है,
So these are few equations that you need to know. One, if you remember these equations, folks, if you remember these equations, आपका 70% काम हो चुका है. रेस्ट जो आपका काम है वो आपका सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन का है और थोड़ा बहुत लॉजिक का है. थोड़ा सा लॉजिक लगेगा, उससे ज्यादा कुछ नहीं लगेगा. ठीक है, सो मेक श्योर दैट यू आर वेल वर्स्ड विद दीज एस्पेक्ट्स ऑफ द क्वेश्चन ऑफ योर मैक्रो इकोनॉमी. आई टॉक अबाउट अदर स्मॉल थिंग्स दैट यू नीड टू कवर, बट फॉर नाउ दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. नाउ लेट्स स्टार्ट विद आवर क्वेश्चन दैट वी हैड. Our question said, हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो था that what is the multiplier? Now multiplier we know, हमारा first question देखते हैं. ठीक है, let's talk about multiplier. क्या multiplier is? 1 upon 1 minus c 1 minus t. ठीक है, बस आपको कुछ नहीं करना है. यहाँ पर 1 minus c आपका, अब ये देखो क्या आपका 0.9 दे रखा है, t दे रखा है 10, बस हो गया आपका 0.9 and 1 upon 0.1. okay, so that's all that you need to do. Usse zyada to kuch bhi nahi. So ab aapka ye aa jayega, yahan par calculate karoge 5.2. so that is the value of your general multiplier, three sector multiplier jo hai uski ye value aayegi. Any doubts here? If you have any doubts in calculating this, please raise your hand. Great. उसके बाद next is IS की equation. मैंने आपसे पूछी थी IS की equation. ठीक है, and फिर हम उसके बाद पहले ISLM basic चीजें कर लेते हैं, फिर I'll tell you crowding out और वो सारी चीजें क्या होती हैं, कितना quantum होता है, वो सारी चीजें निकालने की बात करते हैं. IS की equation क्या है? IS की equation is y is equal to alpha g a bar minus bi. Now the other thing that you also need to remember, yes Akshita, hold on, yes Akshita, so am I audible? I can't hear you Akshita, hold on. Hello. Give me one second, Akshita. You just I can't hear you. Slideshow. It's not even ending my slideshow. Akshita, can you type in your question? I am facing some kind of a problem in. Yes, hold on. Let me just. Yes, Akshita, now you can unmute yourself and then. Am I audible? You are still not audible, but I will try to do my best. Yes. Sorry, I'll type now. Yes, you can type in. Perfect. Okay. So we were here. Now, where is the chat window? Okay. So we were at this point where we were discussing this particular ratio. Now the other thing that you need to remember, folks, is the slope. ये आपको बहुत ज़्यादा use आएगा. Remember, ये आपको slope का जो concept है, ये बहुत ज़्यादा use आएगा. Slope of IS, slope of IS is minus one upon alpha GB. ये भी आप
याद रखना है क्योंकि ये स्लोप आपको बहुत बार यूज आएगा. सो रिमेंबर द स्लोप. देर आर सर्टन थिंग्स दैट यू नीड टू रिमेंबर बाय हार्ट, बिकॉज इफ यू डोंट रिमेंबर इट बाय हार्ट यू कांट, आई मीन अगेन वो आप बार बार ड्राइव करते रहोगे, प्रॉब्लम में आते रहोगे. ठीक है, सो इफ यू यूज दिस देन वॉट विल, अगेन हम IAS की इक्वेशन में ये सारी चीजें डाल देते हैं. अब ए बार की वैल्यू, बी की वैल्यू, ये सारी हमें गिवन है. लेट्स सी ए बार क्या होगा. ये आप ऐड कर लो, ये ऐड कर लो, ये ऐड कर लो, आपका आ गया 2700 ए बार, बिल्कुल सिंपल. ठीक है, और बी आई, दिस इज द इक्वेशन. आई की इक्वेशन क्या होती है, आई की इक्वेशन होती है आई बार माइनस बी आई, वेयर बी इज द इंटरेस्ट सेंसिटिविटी ऑफ इन्वेस्टमेंट. सो ऑल यू नीड टू डू इज दैट पुट दिस एज 30 and you will get y is equal to 5.2 into 2700 minus 30i. All you, if you solve this up, you will get one of the answers which is given in the solutions. Okay, so this is the equation of IS. Then coming to the equation of LM, let's talk about LM. LM ki equation kya hoti hai, ky minus hi, sorry, ky minus hi is equal to m bar by p bar. This is the demand for real balances. या फिर आप इसको मनी डिमांड बोल सकते हो. ठीक है, दिस इज एसेंशियली योर मनी डिमांड एंड दिस इज द सप्लाई ऑफ मनी विच इज एक्सोजेनसली गिवन बाय द सेंट्रल बैंक, RBI या फेडरल रिजर्व ने आपको एक्सोजेनसली दे रखा है. K is the इनकम सेंसिटिविटी ऑफ मनी डिमांड, कि बेसिकली हम कह रहे हैं कि अगर आपके पास 1000 रुपए हैं तो उसमें से कितने रुपए आप पॉकेट में रखना चाहते हो. ठीक है, और उसका कॉम्पिटिशन किस चीज से है, या तो आप पैसा पॉकेट में कैश के फॉर्म में रखोगे, और अगर आपका इंटरेस्ट ज्यादा हो जाएगा तो आप कम रखना चाहोगे वो पैसा. ठीक है, आप ज्यादा इन्वेस्ट करना चाहोगे. सो देयरफॉर नेगेटिव साइन के साथ एच आई आता है, वेयर एच रिप्रेजेंट्स द इंटरेस्ट सेंसिटिविटी ऑफ मनी डिमांड विच इज नेगेटिवली एसोसिएटेड विद बेसिकली मनी डिमांड, बिकॉज जितना ज्यादा इंटरेस्ट होगा उतना कम आप कैश होल्डिंग चाहोगे अपने पास, उतना ज्यादा आप इन्वेस्ट करना चाहोगे, बिकॉज द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ होल्डिंग मनी इज बिकमिंग हाई. सो देयरफॉर यू हैव KY माइनस HI व्हिच इज शोइंग यू द डिमांड फॉर रियल बैलेंसेस एंड MBAR / PBAR जो दिखा रहा है आपको कि मनी सप्लाई कितना है. नाउ ऑल अक्रॉस, सो दिस इज जैसे ये आपको गुड्स मार्केट में इक्विलिब्रियम दिखा रहा था, अब ये गुड्स मार्केट में IS का इक्विलिब्रियम कैसे दिखा रहा था, ये आपको दिखा रहा था कि आउटपुट कितना प्रोड्यूस हो रहा है, और ये बेसिकली साइड दिखा रही है कि कितना डिमांडेड है. सो ये आपको एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई के टर्म्स में दिखा रहा है. सो अक्षिता's क्वेश्चन इज दैट जस्ट आस्किंग दैट इफ यू पुट द वैल्यू ऑफ आई इन IS पर इंस्टेड ऑफ इक्वेशन आई स्टार, यस दिस विल बी ऑल्सो बी गिविंग यू द सेम थिंग, बट रिमेंबर उसके अंदर जब आप वाई जो डाल रहे होगे वो वाई स्टार वाला डाल रहे होगे. Y स्टार वाला Y डाल दोगे तो आपके पास I सेम हो जाएगा. सो उस केस में आपको I स्टार की जरूरत नहीं है, बट आई विल स्टिल प्रेफर यू टू हैव I स्टार, मतलब जस्ट इन केस इफ यू कैन रिमेंबर इट गुड, इफ यू कांट रिमेंबर इट ठीक है उसमें डाल दो, चल जाएगा काम आपको, वैल्यू सेम ही आएगी भाई. ठीक है, सो देन लेट्स Let's come back. So, ये हमारा IS और LM का वो है. Now, अब KY minus HI हमें ये सब कुछ दे रखा है. Let's see. ये आपको demand for real balances की equation दे रखी है. तो ये आपको money demand का आपको already equation दे रखी है. ये आपका K है, ये आपका H है. ठीक है, तो ये जो चीज है ना folks, ये गलती ना हो आपसे, इसीलिए इन सबको अलग से वापस लिख लेना. I'll show you the trick कि आप mistakes कहाँ पर होती हैं. ठीक है, तो जैसे हमारा है ये कितना है, लेट मी राइट डाउन, 0.3y माइनस 50i इज इक्वल टू 1000. जब आपने ये सारी चीजें लिख ली तो एक बॉक्स बना लो, और उस बॉक्स में आप अल्फा जी की वैल्यू लिख दो, गामा की जो वैल्यू आएगी वो लिख देना, आप के की वैल्यू लिख देना, के की वैल्यू 0.3 है, बी की वैल्यू लिख देना विच इज 30, और एच की वैल्यू लिख देना विच इज 50. ये सारी वैल्यूज जो है आप अलग से लिखोगे सो दैट आपकी कहीं गलती ना हो. दिस विल बी द लेवल ऑफ पेपर. व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट इज क्वेश्चंस फ्रॉम द पेपर.
ठीक है. सो इनवेरिएबली डोंट बी सरप्राइज कि अगर आपके पास बिल्कुल सेम क्वेश्चन आ जाए, जस्ट वैल्यूज चेंज हो गए. ठीक है. सो दैट इज व्हाई आई एम टीचिंग यू दिस न्यूमेरिकल, सो दैट यू डोंट. एंड अगर आपके पास न्यूमेरिकल अगर आपको आता है, इनफैक्ट मेक श्योर दैट यू अटेम्प्ट द न्यूमेरिकल फर्स्ट. ठीक है. इट गिव्स यू गिव्स द एग्जामिनर अ मच मोर कॉन्फिडेंट व्यू अबाउट योर प्रिपरेशन कि अच्छा इस बच्चे को आता है न्यूमेरिकल. तो वो हम ट्रिक्स लास्ट में बात करेंगे कि कैसे आप स्कोर करोगे, कैसे 10 pointer लाते हैं या अच्छे मार्क्स लाते हैं इन जैसे पेपर्स में. सो ये आपका हो गया आपका एलएम का इक्वेशन. किसी को एलएम की इक्वेशन में डाउट है? एनी डाउट इन एलएम इक्वेशन? ओके ग्रेट. नाउ ऑल यू नीड टू डू नाउ इज दैट आप अब वाई स्टार के अंदर ये वाई स्टार की वैल्यू लिखोगे. ठीक है. या आपने फोर्थ पार्ट y star इज इक्वल टू गामा इंटू ए बार प्लस बी बाई एच इंटू गामा इंटू एम बार बाई पी बार. तो ये आपको पास पता है, ये 1000 है, ये आपको पता है क्या है, ये b की वैल्यू आपके पास है. b की वैल्यू कितनी थी? b की वैल्यू थी आपकी आई थिंक 30, h की वैल्यू थी 50. तो ये आपके पास 0.6, इसकी वैल्यू अभी हम निकाल लेंगे. ये आपको पास 2700 हमें पता है, ये वैल्यू हमें अब निकाल लेंगे. अब गामा की वैल्यू निकालनी है बस आपको. गामा की वैल्यू क्या है? अल्फा जी अपॉन 1 प्लस बी बाई एच के अल्फा जी. ठीक है. बस ये आप ये सारी वैल्यूज आप सब्सटीट्यूट करोगे, आपके पास आ जाएगा. ये आपको पता है ये 5.2 है. ये आपके पास के आपको पता है कि 0.3 है. और ये आपको पता है कि ये जो है ये 30/50 है. If you solve this, you will get gamma की value आ गई 2.65. यह आपकी gamma की value आ गई. ठीक है. Remember आपका usually gamma जो होगा वो alpha से कम ही होगा. क्यों gamma alpha से कम होगा, alpha g से कम होगा? See this, alpha g versus gamma. Gamma की value क्या है? Alpha g upon 1 plus b by h k into alpha g. ठीक है. अब अल्फा जी यहां पर भी है. पहली बात तो समथिंग अपॉन वन प्लस समथिंग है, और ये चीज जो है पॉजिटिव है. बी पॉजिटिव होता है, एच पॉजिटिव है, के पॉजिटिव है. ये तीनों चीजें पॉजिटिव हैं और ये ऑलरेडी से मल्टीप्लाई हो रहा है, जो वन प्लस वन से भी कुछ ज्यादा ही होगा. तो वन अल्फा जी अपॉन वन प्लस समथिंग पॉजिटिव कोई भी अमाउंट हो तो वो अल्फा जी इस गामा को तो वो कमी कर देगा ना अल्फा जी से. सो अल्फा जी विल ऑलवेज बी ग्रेटर देन गामा. Only in one situation alpha g और gamma same हो जाएंगे, जहां पर आपका ये जो हो ये expression zero हो जाएगा. जब ये expression zero हो जाएगा तो alpha g यहां पर भी alpha g हो जाएगा और यहां पर भी alpha g हो जाएगा. And we will be talking about that particular expression कि ये कब होगा, जिसको हम कहते हैं no crowding out वाला impact. ठीक है. उसको हम no crowding out बोलेंगे बाद में. But only in that case आपका gamma और alpha g की value same हो जाएगी alpha g. Only if this expression जो है वो zero, that means ये expression zero हो रहा है. और ये expression zero होने के सिर्फ दो ही reasons हो सकते हैं, तो b zero हो जाए या फिर k h infinity की तरफ चला जाए. सिर्फ ये दो reasons हो सकते हैं जब आपका या k zero हो जाए. So when this can lead to a full crowd, a zero crowding out situation. ठीक है. वो crowding out अभी भूल जाओ, क्या बात कर रहे हैं. Now so यहाँ पर 2.65 तक समझ में आया सबको? Any doubt, sir? Okay, great. Then the next equation. So if you solve this particular equation, you will get your y star as 8745. आप इसको solve करोगे, आप सारी इक्वेशन में सारी चीजें डालोगे. रिमेंबर फोक्स, यूज अ कैलकुलेटर. आपको कैलकुलेटर अलाउड है, सिंपल कैलकुलेटर अलाउड है. डोंट कैरी अ साइंटिफिक कैलकुलेटर, सिंपल कैलकुलेटर अलाउड है. और सारी वैल्यूज पुट कर करके आराम आराम से सॉल्व करना, दो बार सॉल्व कर लेना, बट आपकी ये वैल्यू आ जानी चाहिए. और अगर आपको क्रॉस चेक करना है तो उसको क्रॉस चेक आप IAS या LM की इक्वेशन में डाल के वापस क्रॉस चेक भी कर सकते हैं. ठीक है. सो यू कैन क्रॉस चेक दिस एज वेल. देन आप इसको अब इस वैल्यू को आप IAS की इक्वेशन में डाल दो या LM की इक्वेशन डाल दो या I स्टार की इक्वेशन से आप अल्टीमेटली I स्टार निकाल सकते हो.
और आपकी आई स्टार की वैल्यू आएगी 32.73। किसी भी तरीके से आप वैल्यू पुट कर लो, आपके पास 32.73 विल बी द वैल्यू ऑफ आई स्टार दैट यू विल गेट। लेट अस टेक अनदर क्वेश्चन। गामा इज फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर जब आईएएस और एलएम दोनों होते हैं, और गवर्नमेंट मल्टीप्लायर है जब आपका सिर्फ गवर्नमेंट, आप सिर्फ गुड्स मार्केट के बारे में बात कर रहे हो। सो द क्वेश्चन इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अल्फा जी एंड गामा जब आपका सिंपल, जब आपका आईएएस कर्व शिफ्ट करता है, तो ये जो एक्सटेंट होता है, ये जिस एक्सटेंट से शिफ्ट हुआ वो अल्फा जी इनटू चेंज इन ए बार होता है। ठीक है, तो बेसिकली चेंज इन इनकम अपॉन चेंज इन ए बार जो होता है वो अल्फा जी होता है। ठीक है, ये आपका थ्री सेक्टर गवर्नमेंट मल्टीप्लायर जब सिर्फ गुड्स मार्केट के बारे में बात कर रहे हो, मनी मार्केट के बारे में बात नहीं कर रहे हो। ठीक है, तो वो इतने से आपका आउटपुट चेंज होगा। ठीक है, और ये कैसे आ रहा है, ये आपका आ रहा है, आप जो आपकी ये वाली इक्वेशन थी आप इससे भी कर सकते हो इसको, उससे भी आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक है, कि what is happening here now, what essentially, और ये आपको IAS की equation से भी बदल जाएगा कि आपका आपका intercept जो है वो change हो रहा है यहाँ पर। और जब आपका LM भी available है, जब आपका IAS और LM दोनों चीजें होंगी, और फिर आप IAS को shift करते हो कोई भी reason की वजह से, तो इतना तो होना ये है आपका, जब ओनली IAS होता, जब सिर्फ IAS होता तो आपका आउटपुट Y से Y1 होता, which is nothing but alpha G into change in A bar. But क्योंकि LM भी available है, क्योंकि money market भी है, सिर्फ goods market नहीं है, इसलिए आपका final output जो है वो कम से increase होगा Y2 तक सिर्फ। This will be, ये जो change है ये है gamma का, gamma into change in A bar. तो गामा को चेंज इन वाई अपॉन चेंज इन ए बार विच इज इक्वल टू गामा, गामा को हम बोलते हैं फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर, इसको हम फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर बोलते हैं। और फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर इन एनी केस आपका अल्फा जी से कम होगा, अनलेस आपका एलएम जो है कंप्लीटली फ्लैट हो जाए। एलएम अगर कंप्लीटली फ्लैट है तो आपका पूरा का पूरा इतने से इंक्रीज होगा, एंड जिस अमाउंट से ये कम हुआ इसको हम बोलते हैं क्राउडिंग आउट, इतना से क्राउड आउट हो गया, आपका आउटपुट इतने से बढ़ना चाहिए था, एक्चुअली में आपका आउटपुट ई से ई वन हुआ, और ई वन से फिर उसके बाद क्योंकि वहां पर मनी मार्केट इक्विलिब्रियम में नहीं थी इसलिए वो फाइनली ई टू पे आके आ गया। सो ये जो डिक्लाइन हुआ है दिस इज क्राउडिंग आउट, और अल्टीमेटली जितने से इंक्रीज हुआ है विच इज फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर। समझ में आया? Now, can you draw the diagram of IAS and LM in this question, please? IAS and LM की equation बना रहा हूँ मैं। और क्या बना? Same चीज़ तो बनाई है। Then, so this is your basically difference between alpha G and gamma. अब आप क्या करोगे? अब next part जो मैंने आपसे पूछा था वो था, हाँ, कि what will happen अब हम फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर पे आते हैं। अब मान लो कोविड जैसी सिचुएशन है, ठीक है, जैसे कोविड में क्या हुआ था, कोविड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने खूब फिस्कल डेफिसिट किया, ठीक है, और सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट नहीं, हर गवर्नमेंट ने क्या किया, खूब पैसा जो है बहाया, लोगों के पॉकेट्स में पैसा पहुंचाना शुरू किया, सो दैट पीपल कैन अफोर्ड गुड्स एंड सर्विसेज। ठीक है, तो सब ने एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी करी, सबको सब्सिडीज दी, टैक्सेस कम कर दिए, सबको आराम से उनके अकाउंट्स में पैसा देना शुरू किया। ठीक है, तो एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी से क्या होगा, आपका जी बार जो है वो बढ़ गया। सपोज आपका जी बार 1000 रुपीज से बढ़ गया। वॉट वी आर आस्किंग इज कि अगर आपका जी बार जो है, IAS जो है वो 1000 A bar, मतलब अगर आपका G bar बढ़ रहा है तो that means A bar बढ़ रहा है, change in G bar 1000 है तो change in A bar भी 1000 है। तो अगर इतने से ही आपका output बढ़ गया, अगर आपका वो change हो गया है
आईएस शिफ्ट हो गया है, और ये आपका कितना था आपका आपको 8745, दिस इज 8745 एंड दिस इज 32.73. आई एम आस्किंग व्हाट इज दिस लेवल, दिस इज व्हाट आई एम आस्किंग. बहुत लोग वो इंक्रीज बता देंगे, ध्यान रखना. क्वेश्चन आपको आपके साथ ट्रिक कर रहा था, जानबूझ के मैंने ये क्वेश्चन डाला था कि बहुत लोग सिर्फ चेंज निकालेंगे और चेंज डाल के सीधा खत्म कर देंगे. आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, मतलब मार्क्स मिल जाएंगे बट आपको पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे. आई एम आस्किंग व्हाट इज दिस न्यू लेवल, आई एम नॉट आस्किंग कि कितने से चेंज हुआ. सो द चेंज इन वाई, आई एम बेसिकली आस्किंग फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर इज नथिंग बट गामा इंटू चेंज इन ए बार. दिस इज वॉट यू नीड टू डू, दैट्स इट. ठीक है, चेंज चेंज वाई में कितना है, चेंज अब ये आपका 2.65 इनटू 1000 विल बी इक्वल टू चेंज इन वाई. तो दैट मींस 6, ये आपका चेंज इन वाई है, इतने से वाई चेंज होगा, बढ़ेगा इतने से. ये जो चेंज है ये 2650 का है. तो आप जब 8745 में प्लस करोगे 2650, देन आपका आंसर आएगा व्हाटएवर इज द न्यू आउटपुट व्हिच इज 11395. ये आपका वैल्यू आ गया 11395. सो ध्यान रखना व्हाट इज द क्वेश्चन आस्किंग यू, इज इट आस्किंग यू द चेंज और इज इट आस्किंग यू दिस. एंड टू गेट गुड मार्क्स इट इज ऑलवेज बेटर टू ड्रॉ द डायग्राम. ठीक है, एक बच्चा है जिसने सिर्फ न्यूमेरिकल सॉल्व किया, एक बच्चा है जिसने जिसने साथ में ये भी एक डायग्राम बना दिया. थिंक अबाउट द इंप्रेशन दैट यू आर गोइंग टू मेक इन द माइंड्स ऑफ द एग्जामिनर. ठीक है, एंड बाय द वे दिस इज एग्जैक्टली सिमिलर टू द क्वेश्चन व्हिच वाज आस्क्ड इन यूपीएससी 2020. कौन कौन यूपीएससी लिखना चाहते हैं, रेज योर हैंड्स. ओके, सो सी द एग्जाम, एग्जाम का अगर आप पैटर्न देखोगे, एग्जाम के अंदर एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चन आया हुआ है 2020 के मेंस के अंदर, इकोनॉमिक्स ऑप्शनल में. ठीक है, सो दिस इज सो ये आपका वैल्यू हो गया. सो आपको ये पता करना है कि ये कितने से चेंज हो रहा है. देन नेक्स्ट इज द क्वेश्चन दैट व्हाट विल हैपन. ये समझ में आया पार्ट सबको, कोई ऐसा है जिसको नहीं समझ आया ये पार्ट. Please raise your hand. Yes, Laiba. Sir, am I audible? Yes, you are audible, Laiba. Sir, could you please explain this again? What part? Sir, whole part, because my network, it is low. Network bandwidth is low. That's why I was not able to hear you. ये तो बताओ, कहाँ से शुरू करना है? Sir, from the beginning. क्लास की बिगनिंग से कैसे शुरू कर दूं? नो, फ्रॉम दिस पार्ट जो आपने बताया ना, गवर्नमेंट का चेंज जो था, फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर. अच्छा, ठीक है. तो गवर्नमेंट का फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर में गवर्नमेंट ने अपने एक्सपेंडिचर 1000 रुपीज से बढ़ा दिया. अगर गवर्नमेंट ने 1000 रुपीज से बढ़ा दिया तो उसकी वजह से आउटपुट में कितना चेंज आ रहा है, हम ये देखना चाह रहे हैं. तो हम ये देखना चाह रहे हैं कि E1 से हमें पता है कि ये E2 इक्विलिब्रियम है, तो ये जो लेवल ऑफ आउटपुट अगर ये Y1 है तो हम ये Y2 निकालने की कोशिश कर रहे हैं. उसमें कुछ नहीं करना आपको, ये हमें Y स्टार की इक्वेशन से ही पता है. Y स्टार की इक्वेशन इज गामा इनटू ए बार प्लस बी बाय एच गामा इनटू एम बार बाय पी बार. ठीक है, तो हमें ये पता है कि ये चेंज हो रहा है और उसकी वजह से कितना चेंज हो रहा है. तो चेंज इन Y स्टार इज इक्वल टू गामा इनटू चेंज इन ए स्टार, सॉरी ए बार. ये हमें पता है, ये हमें पता है कि दिस चेंज इज 1000 और ये हमें इसकी वैल्यू पता है 2.65. तो बस आपको पता चल गया कि 2650 से इंक्रीज होगा, चेंज आएगा इतने से. तो उसके अंदर जब आप ऐड करोगे, इसके अंदर जब 2650 ऐड करोगे तो आपके पास फाइनल सॉल्यूशन है. समझ में आया लाइबा? यस सर, गॉट इट. यस किंजल. किंजल अनम्यूट कर लो अपने आपको अगर सवाल पूछना है. ओके, फाइन. एनीवन एल्स? समझ में आया फोक्स? सबको समझ में आया? यस अक्षिता,
You have a doubt? Am I audible? You are audible now for a change. So when in question it is asked that by what extent it is done, then we subtract it from alpha g a bar. But if it is like in this question, माइनस कहाँ से आ गया? अरे नहीं नहीं, इन दिस क्वेश्चन चेंज इन आउटपुट पूछा है, तो हम इनिशियल आउटपुट में ये जो हमारा चेंज है वो ऐड कर दोगे, तो चेंज इन आउटपुट पूछा है तो सिर्फ 26550 लिखो, 2650 बताओगे, अगर न्यू आउटपुट पूछा है तो ये लिखोगे. ओके सर. न्यू आउटपुट तो ये है, चेंज इतने से हुआ है तो पूछ देख लेना ना, चेंज लिखा है कि ये लिखा है. इनफैक्ट दोनों ही लिखा देना, कहीं एग्जामिनर को कुछ भी कुछ दोनों दोनों चीजें दिखा दो, कोई एग्जामिनर को कहीं गलती होगी भी नहीं. यहाँ चेंज भी दिखा देना और ये नया भी दिखा देना, ठीक है? चलो, देन लेट्स कम टू द नेक्स्ट पोर्शन. द नेक्स्ट पार्ट दैट हैड पुट इन द क्वेश्चन वाज कि क्राउडिंग आउट कितने से हुई. अब ये क्राउडिंग आउट क्या है? अब क्राउडिंग आउट है, ये हमारा IS है, ये हमारा LM है. हमें पता चल गया कि ये जो आउटपुट है ये 8745 है, ठीक है? ये जो आउटपुट है ये 11395 है, ठीक है? बट अगर सिर्फ IS होता तो IS में कितने से चेंज होता? सिर्फ IS होता तो IS की इक्वेशन से हमें पता चलता है y इज इक्वल टू अल्फा जी इंटू चेंज इन ए बार. ये IS में शिफ्ट था, क्योंकि IS की इक्वेशन क्या, IS की इक्वेशन इज अल्फा जी इंटू ए बार माइनस बी आई. तो कितने से आपका ये जो ये वाला कर्व है ये मूव हुआ है, हम ये देखना चाहते हैं. तो हमारा ये जो कर्व है वे मूव हुआ है इतने से 5.2 इंटू 1000 से. तो ये जो एक्सटेंट है, ये एक्सटेंट जो मूव हुआ है, दिस इज 5200 से. तो 8745 प्लस 5200 इज दिस अमाउंट. कि अगर सिर्फ IS कर्व होता तो इतने से मूव होता आपका आउटपुट, बट क्योंकि LM भी है इसलिए आपका आउटपुट एक्चुअली में सिर्फ इतने से मूव हुआ है, ठीक है? हमारा आउटपुट कितने से मूव हुआ है? 2650 से. और अगर नहीं होता IS, LM नहीं होता तो 5200 से मूव होता. तो ये एक्सटेंट कितना कम हुआ? By how much has the output reduced, which is nothing but crowding out. So this crowding out is nothing but 5200 minus 2650, which is your value 2550. ये आपका extent है crowding out. इतने से आपकी economy में crowding out हुई है because of the existence of money market. समय में आया? एनी डाउट इन दिस पार्ट? प्लीज रेज योर हैंड इफ यू हैव एनी डाउट. ओके फोक्स. यस विद्या, यू कैन. यस, आई एम ऑडिबल. Yes, you are audible. So if you could please explain, how did we get the value 5200? 5200, okay. So for that you need to know ki IS ka jo shift hai, IS mein jo shift hai wo kitne quantum se hota hai. To IS ki jo hamari equation hoti hai wo hoti hai y is equal to alpha g a bar minus bi. Theek hai, ye hamari IS ki equation hai. Now IS कर्व जो है, जो जब शिफ्ट करता है ए बार मूव होने की वजह से, ए बार चेंज होने की वजह से IS कर्व कितने से शिफ्ट होगा, वो होगा चेंज इन y इज इक्वल टू अल्फा जी इनटू चेंज इन ए बार. दिस विल बी द क्वांटम ऑफ शिफ्ट ऑफ योर IS कर्व इफ देर इज नो, आई मीन सिर्फ अगर शिफ्ट ही देखोगे तो ये है. IS कर्व की इक्वेशन देखो, IS कर्व की इक्वेशन के अंदर अगर आप सिर्फ i को कॉन्स्टेंट रख रहे हो और अगर सिर्फ ए बार चेंज कर रहे हो तो वाई कितने से चेंज हो रहा है, दिस इज व्हाट यू आर ट्राइंग टू सी, ठीक है? एंड दिस शिफ्ट दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, दिस शिफ्ट इन ए, दिस IS कर्व इज बीइंग क्वांटिफाइड बाय दिस पर्टिकुलर इक्वेशन अल्फा जी इनटू चेंज इन ए बार.
हमारा ए बार जो है वो 1000 है और हमें अल्फा जी पता है वो 5.2 है, तो दिस इज कमिंग आउट टू बी 5200. थैंक यू सर. सो एंड वी नो दैट द फाइनल आउटकम द गामा, अब अल्फा ये जो गामा की वैल्यू आ रही है वो आ रही है हमारी 5.2.67. तो बिकॉज ऑफ दिस वट एवर इज द लेसर अमाउंट, ये जितना से भी अमाउंट कम हुआ है दैट इज बिकॉज ऑफ क्राउडिंग आउट. And that is what I'm asking in the question. What is the extent of crowding out in the economy? Right. Then, let's talk about the next part. The next part is that what happens if there is monetary accommodation? Now, what is monetary accommodation first? Monetary accommodation is a situation where your RBI or your central bank meets the need of the of the finance ministry or say jo bhi fiscal policy ho rahi hai usi ko support kar raha hai monetary policy. And you can think in terms of the COVID situation ki COVID mein bhi yahi hua. Now let's draw it out first and then we'll understand. Ye aapka IS hai, ye aapka LM hai, ye aapka 32.73 tha, ye aapka 87.45 था. नाउ हमारा आईएस कर्व जो है वो मूव कर गया था राइट में एंड दिस एक्सटेंट वाज 11345 आई गेस. ठीक है. एंड जो इंटरेस्ट है वो तो इंटरेस्ट हाई होगा. नाउ व्हाट वी आर मोर कंसर्न्ड हियर इज दैट व्हाट विल हैपन इफ देयर इज मॉनेटरी अकोमोडेशन. इन केस ऑफ मॉनेटरी अकोमोडेशन द सेंट्रल बैंक स्टेप्स इन. अब गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कोविड की सिचुएशन में क्या किया, खूब सारा पैसा खर्च करना शुरू कर दिया, फिस्कल डेफिसिट रन किया, इंक्रीज किया और एक्सपेंडिचर करना शुरू कर दिया. सो इंडिया का जो आईएस कर्व है वो राइट में शिफ्ट हो गया. बट एट द सेम पॉइंट ऑफ टाइम इंटरेस्ट ना इंक्रीज हो और कोई भी क्राउडिंग आउट ना हो, इसलिए आरबीआई ने क्या किया, आरबीआई ऑल्सो वेंट फॉर अ चीप मॉनिटरी पॉलिसी, ईजी मॉनिटरी पॉलिसी, या फिर इसको हम कई बार डोविश मॉनिटरी पॉलिसी भी बोलते हैं, जिसमें आरबीआई ने भी मार्केट में खूब सारा लिक्विडिटी डालना शुरू कर दिया. और जब आरबीआई लिक्विडिटी डालेगा तो एलएम कर्व राइट में शिफ्ट होगा. सो एसेंशियली व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज वी आर ट्राइंग टू मेक द सेम इंटरेस्ट रेट एंड नया एलएम जो है वो यहां से पास किया कर देगा. दिस विल बी एलएम डैश. सो व्हाट आई एम आस्किंग यू इज एसेंशियली What I'm asking, और ये हमें extent पता है, ये total extent कितना होगा? Can someone answer? Can someone write in the chat box? What will be this extent? ये पूरा extent कितना है? Come on, folks. किस किस को पता है कि ये कितना होगा? Let me ask. Yes, Sahil. Sir, 13,945. Beautiful. 13,945. Because ये जो extent है हमें अभी देखा था कि ये 50-200 होना चाहिए था. ठीक है. So now you have answered exactly. Now you have answered the questions कि ये इतने से होगा. तो अब now but the main problem is अभी आपने problem solve नहीं करी. Problem है कि monetary policy कितने से change होगी. आपको तो ये output मिल गया. By how much should M bar by P bar change, ये कितने से change होगा कि final output इतने से change हो. That is the question. That is the trick part in the question. उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको वापस वो वाई स्टार की इक्वेशन देखनी पड़ेगी. वाई स्टार की इक्वेशन कहती है दैट गामा इनटू ए बार प्लस बी बाय एच गामा इनटू एम बार बाय पी बार. ठीक है. अब हमें ये पता है कि ये कितने से चेंज हो रहा है. हमें ये पता है कि चेंज इन वाई स्टार मुझे चाहिए 5200. यही चाहिए ना मुझे. टोटल वाई स्टार में चेंज कितना चाहिए 5200 का, सॉरी चेंज इन वाई स्टार मुझे चाहिए 2550.
इतने से चेंज करना है ना मुझे, यहां से यहां आउटपुट ले जाना। अभी आउटपुट बिना एलएम चेंज के कितना है, इतना, और एलएम चेंज के बाद इतना, तो ये जो चेंज था कितना है, ये 2550 है। अब मुझे इतने से अपना आउटपुट इंक्रीज करना है, मुझे ये पता है कि ये कितना चेंज करना है, और मुझे उस चेंज के लिए कितने से मॉनेटरी पॉलिसी चेंज करनी है, मुझे ये देखना है। सो आई हैव ऑल दीज पोर्शंस, आई हैव ऑल दीज पोर्शंस, सो आई जस्ट नीड टू सी b by h gamma into change in m bar by p bar। मुझे ये निकालना है, ये सारी चीजें मुझे गिवन है और ये मुझे पता है कि 2550 है। All I need to do is solve this equation and I will get change in m bar by p bar is equal to 1603। So, ये मेरा चेंज आएगा अगर मैं, दिस विल बी ओके, हाउ क्यों पूछा हुआ है, ठीक है, तो दिस विल बी द चेंज इन द मॉनिटरी पॉलिसी एंड दिस विल बी एन इंक्रीज इन मॉनिटरी, इंक्रीज इन मनी सप्लाई। तो जब मनी सप्लाई जो है वो 1603 रुपीस से बढ़ेगा, तब आपका आउटपुट जो है यहाँ पर 2550 से बढ़ जाएगा। दिस इज व्हाट द क्वेश्चन इज आस्किंग। ओके, अरे स्टार्टिंग तो ठीक है, स्टार्टिंग किस चीज की, लोग सीधा पूछ रहे हैं, प्लीज एक्सप्लेन अगेन फ्रॉम द स्टार्टिंग। स्टार्टिंग क्या होती है तो बता दो। नो, raise your hands folks अगर आपको समझ नहीं आया, I'll unmute you and then you can ask your question। किस किस को समझ नहीं आया? Yes दीक्षा बताओ क्या समझ नहीं आया? दीक्षा you can unmute yourself। Okay। Questions from 13, this question only। अच्छा, तो यहाँ पर हमने क्या किया था, यहाँ पर हमें ये पता था कि आउटपुट जो है वो पहले इस पॉइंट से इस पॉइंट तक गया है, E1 से E2 गया है। E1 का जो पॉइंट है वो 8745 है और E2 का जो पॉइंट है वो 11345 है, यहाँ तक हमें पता है, ठीक है। अब उसके बाद हमें ये भी पता है कि अगर कोई क्राउडिंग आउट नहीं होती तो ओवरऑल आउटपुट कितने से बढ़ता, ये मैं लास्ट पार्ट में किया था ना, ओवरऑल आउटपुट बढ़ता 5200 से, तो इसके अंदर अगर 5200 ऐड करोगे तो 13945 आएगा, ये बात हुई थी। तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो कितना है, क्राउडिंग आउट वाला डिफरेंस विच इज 2550। तो बेसिकली मैं आउटपुट को अपने कंट्री में, मेरा आउटपुट जो है वो 11345 पे है, मैं उसको ले जाना चाहता हूँ 13945 में। दैट मीन्स मैंने अपना आउटपुट इंक्रीज करना है 2550 से, और उसके लिए मुझे मॉनेटरी पॉलिसी कितने से चेंज करनी है, मेरा ये क्वेश्चन है और ये चीज उसी को आंसर कर रहा है कि मेरा आउटपुट जो है वो 2550 से चेंज होना है। मैं, मुझे बी पता है, एच पता है, गामा पता है, कितने से मैं मॉनेटरी पॉलिसी चेंज करूं कि मेरा आउटपुट जो है 2550 से बढ़ जाए और मेरा इक्विलिब्रियम, नया इक्विलिब्रियम में आ जाए और मैं यहां पर पहुंचूं। दिस इज व्हाट वी आर आस्किंग, और वो जो है वो 1603 है, पॉजिटिव 1603। यस दीक्षा। आपको पता ही है, आपको निकालना है कि कितने से मनी सप्लाई चेंज करो, मनी सप्लाई कितने से चेंज करो कि आउटपुट 2550 से बढ़ जाए, आपको ये निकालना है। ये तो आपको गिवन ही है, तो सारी चीजें दे रखी हैं आपके। अगर आपसे पूछा जाए किसी क्वेश्चन में कि मॉनेटरी पॉलिसी मल्टीप्लायर क्या है, तो ये मॉनेटरी पॉलिसी मल्टीप्लायर है, और फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर क्या है, तो सिर्फ गामा है। सर व्हाट डू यू मीन बाय न्यूट्रलिटी ऑफ मनी, न्यूट्रलिटी यहाँ पर रिलेट नहीं होगी, न्यूट्रलिटी आपको मैं क्लासिकल के अंदर बताऊंगा, न्यूट्रलिटी ऑफ मनी।
क्लासिकल इकोनॉमिक्स में न्यूट्रलिटी मनी का कंसेप्ट ज्यादा इम्पोर्टेंट आता कि मनी ओनली इफेक्ट्स नॉमिनल फैक्टर्स, कोई भी रियल फैक्टर को इम्पैक्ट नहीं करेगा, मॉनेटरी इंटरेस्ट रेट प्राइसेस मनी कोई भी रियल फैक्टर को इन्वॉल्व नहीं करेगा, बिकॉज इन केस ऑफ क्लासिकल इकोनॉमिक्स ओनली रियल फैक्टर्स कैन अफेक्ट आउटपुट. टेक्नोलॉजी चेंज हो गया, लेबर इंक्रीज हो गई, कैपिटल इंप्रूव हो गई, ओनली दीज सप्लाई साइड फैक्टर्स कैन इम्पैक्ट द आउटपुट, नन ऑफ द डिमांड साइड फैक्टर्स हैज एनी काइंड ऑफ इम्पैक्ट ऑन द आउटपुट. वो मनी न्यूट्रलिटी. चलो सो ये आपका ये वाला क्वेश्चन हो गया. एंड लास्ट क्वेश्चन के अंदर मैंने आपसे पूछा है, दिस इज द लास्ट पोर्शन, लास्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है कि अगर फुल क्राउडिंग आउट हो जाए तो क्या होगा. दैट मीन्स दी दैट मीन्स दैट दी नॉर्थ ब्लॉक एंड मिंट स्ट्रीट आर इन फाइट ऑफ फाइट विद ईच अदर. मेरी क्लास को तो पता है कि नॉर्थ ब्लॉक और मिंट स्ट्रीट क्या है, बाकी लोगों को पता है नॉर्थ ब्लॉक क्या होता है? किसी को पता है जो मेरी क्लास में नहीं है? नॉर्थ, व्हाट इज नॉर्थ ब्लॉक? व्हेन आई से नॉर्थ ब्लॉक, जो मेरी क्लास में नहीं है, मेरी क्लास वालों को तो पता. रेज योर हैंड इफ यू नो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट व्हेन आई से नॉर्थ ब्लॉक. अरे अक्षिता तुम्हें तो पता ही है, तुम तो क्लास में आ रही हो, बाकी लोग कम ऑन फोक्स. साउथ ब्लॉक. So North Block is where the Ministry of Finance sits, Rashtrapati Bhavan ke saamne bilkul, and South Block is where MEA sits, Ministry of External Affairs sits. Okay. And Mint Street is basically Bombay ke andar, aapka RBI ka headquarters yahan par hota hai. Theek hai. Ab ye dono mein ladai ho gayi, Mint Street and North Block mein ladai ho gayi, to kya ho situation hogi? To situation aa rahi hai. कि सरकार ने आईएएस कर्व जो है वो यहां से यहां शिफ्ट किया. आपका एलएम यहां पर था पहले, आपका आउटपुट 8745 था, आउटपुट इंक्रीज होके आपका हो गया 11345, और अब आरबीआई कह रहा है कि बॉस मैं आउटपुट बढ़ने ही नहीं दूंगा. ठीक है, मैं बिल्कुल आउटपुट नहीं बढ़ने दूंगा. उसने क्या किया, उसने कहा कि मैं सेम आउटपुट मेंटेन करूंगा. सेम आउटपुट मेंटेन करने का मतलब है कि उसने क्या किया, उसने अपनी मॉनेटरी सप्लाई जो है वो मनी सप्लाई कम कर दी, सो दैट आउटपुट जो है वो बिल्कुल ही यहां से यहां गया और फिर वापस यहां आ गया. तो फुल क्राउडिंग आउट हो गई, अपने फिस्कल पॉलिसी करी बट उसका कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ा आउटपुट के ऊपर. दिस इज कॉल्ड एज फुल क्राउडिंग आउट. अब हमारा क्वेश्चन है कितने से मनी सप्लाई चेंज होगी कि आपका फुल क्राउडिंग आउट हो जाए. ठीक है, तो ये चेंज कितना होगा, व्हाट विल बी दिस चेंज, कम ऑन फोक्स, कितना होगा ये चेंज, कैन यू टाइप इट आउट, 2650 से वापस, जितने से इंक्रीज हुआ उतने से ही आपको वापस लेना है. ठीक है, so you need to change the output by the same amount. Just a second folks. Yes folks, so this is what we want. So same equation ke andar aap daloge change in y B by H gamma change in M bar by P bar. अब ये change जो है ये -2650 है और ये जो value है ये आपकी 1.590 शायद से, और हमें ये change in M bar by P bar निकालना है. बस इसको divide करोगे तो आपके पास आ जाएगा change in M bar by P bar is equal to 1666. इतने से आपको money supply कम करना पड़ेगा कि आपका output वापस चला जाएगा. समझ में आया सबको? Anyone with a doubt? Okay, let's see.
which question are being discussed? The quiz question. Yes, exactly, the quiz question. This was also the numerical that I asked in my internals. Super. Now, ek aur tarike ka. Yes, hold on. Yes, Vidya. So I got this part, but if you could, really very sorry, but if you could please explain the previous part. आपने पूछा क्या और आपने निकाला क्या, मुझे वो समझ ही नहीं आ रहा. कौन से कॉलेज से हो तुम विद्या? सर आपकी क्लास से हूँ मैं. अच्छा मेरी ही क्लास से हो. यस. I got this question wrong, this part wrong in the internal also, so that's why. अच्छा इसमें हम बेसिकली ये देखना चाह रहे थे कि कितने से आपका मनी सप्लाई चेंज होगा, ये हम देखना चाह रहे हैं कि आपका आउटपुट जो है वो फुल, मतलब कोई भी क्राउडिंग आउट ना हो. हमारी क्राउडिंग आउट का एक्सटेंड था 2550, हमें वो क्राउडिंग आउट खत्म करनी है. और वो खत्म कैसे करोगे? मनी सप्लाई इंक्रीज करके. और इस इक्वेशन में जब आप ये 2550 डालोगे, इसकी वैल्यू डालोगे, तो आपको मिल जाएगा कि कितने से मनी सप्लाई इंक्रीज होगी कि आपका आउटपुट 2550 से बढ़ जाए. This was what the question was. इसमें है no crowding out का question है ये. ठीक है कि कोई crowding out नहीं है. और ये question है full crowding out का, जिसमें आपका output एक भी रुपए से बढ़ना नहीं चाहिए. तो कितने से money supply कम करोगे कि output आपका वापस उसी level पे पहुंच जाए. This is what the difference is. Yes, Yuvraj. You can unmute yourself. Okay. Anyone else? किसी का कोई है? Negative sign इसलिए क्योंकि output कम होगा ना. आपने पहले output बढ़ाया था, अब output इतने से कम करना है ना आपको, वापस ले जाना output. यहां से यहां ले जाओगे तो -2650 है ना, इसलिए negative का भी ध्यान रखना. हो सकता तुमने इंटरनल में गलती करी और ये बात. अच्छा यू आर नॉट इन माय क्लास आई गेस. चलो एनीथिंग एल्स फोक्स? नाउ एक और टाइप का क्वेश्चन आ सकता है आपके पास. एक टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या आ सकता है कि आपको IAS LM दे रखा हो और आपको बोल दिया जाए पोटेंशियल हमारा जो फुल एम्प्लॉयमेंट आउटपुट है ये मान लो ये आपका 8750 है, ये आपका 15,000 है. तो फुल एम्प्लॉयमेंट आउटपुट आप किस तरीके से रीच कर सकते हो, ठीक है, ये आपसे पूछा जा सकता है. ठीक है तो कितने से मॉनेटरी पॉलिसी चेंज करोगे, कितने से फिस्कल पॉलिसी चेंज करोगे कि आप फुल एम्प्लॉयमेंट आउटपुट पे आ जाओ. ये एक और टाइप ऑफ क्वेश्चन हो सकता है. आई वुड लाइक यू टू ट्राई दिस क्वेश्चन, ट्राई करना इस क्वेश्चन को. ठीक है ट्राई करके बताना इफ यू आर एबल टू फाइंड इट आउट. नाउ विद दिस यू शुड बी एबल टू सॉल्व ऑल काइंड्स ऑफ न्यूमेरिकल्स दैट आर देयर. नाउ कोई ऐसा न्यूमेरिकल नहीं होना चाहिए. लेट मी जस्ट शो इट टू यू एज वेल. Where is your ये आपके कोर के न्यूमेरिकल्स हैं. ठीक है ये देखो कंजम्पशन फंक्शन इन्वेस्टमेंट फंक्शन जी बार टैक्स दे रखा है, मनी डिमांड मनी सप्लाई प्राइस दे रखा है. इसमें प्राइस अलग से दे रखा है ध्यान रखना. तो आपका m by p जो है वो 100 हो जाएगा, ये गलती मत कर देना. ठीक है अब सिर्फ आपको ISLM निकालना है, इक्विलिब्रियम रेट ऑफ इंटरेस्ट और निकालना है और फिस्कल एंड मॉनेटरी बल्ट है. गामा की वैल्यू निकाल दो ये हो जाएगा, इसकी गामा इंटू बी बाई एच कर दोगे तो ये आ जाएगा. क्वेश्चन खत्म. ठीक है देन क्राउडिंग आउट ये भी आप इसी से निकाल सकते हो. इंटरेस्ट रेट सब्सिडी ये मैंने कल ही क्लास के अंदर बताया आपको, तो जो मेरी क्लास है तो यू कैन सॉल्व दैट एज वेल.
इंटरनल वापस नहीं हो सकता प्लीज. चलो दिस इज एन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फोक्स, ये आपको क्वेश्चन आना चाहिए. नाउ इन दिस क्वेश्चन व्हाट वी नीड इज टू यू टू अंडरस्टैंड कि आईएस के राइट में क्या होता है, आईएस के लेफ्ट में क्या होता है, एलएम के राइट में क्या होता है, एलएम के लेफ्ट में क्या होता है. ये चारों क्वाड्रेंट्स आपको अच्छी तरह समझ में आने चाहिए. अगर ये चारों क्वाड्रेंट आपको नहीं आते हैं समझ, आप एक क्वेश्चन तो मिनिमम लूज आउट कर रहे हो इस बार. ठीक है, सो ऑल दीज फोर क्वाड्रेंट्स यू शुड नो फॉर यू टू अंडरस्टैंड कि हाउ इज आईएसएलएम इक्विलिब्रियम कमिंग. देन ये मैंने इंटरमीडिएट मैक्रो से क्वेश्चन लिया है ओबी का. इंटरमीडिएट मैक्रो, आई डोंट टीच इंटरमीडिएट मैक्रो, बट सिंस मैक्रो इज वन ऑफ माय स्पेशलाइजेशन एरियाज, इसीलिए आई हैव कीन इंटरेस्ट इन दैट. सो यहाँ पर मैंने वो सेम चीज डाली हुई है. तो आप मनी सप्लाई दे रखा है, मनी डिमांड दे रखा है, कंजम्पशन फंक्शन दे रखा है, टैक्सेस दे रखे हैं. रिमेंबर दीज टैक्सेस आर ऑटोनॉमस टैक्सेस. बहुत लोग गलती करेंगे इस टैक्सेस के साथ में. ठीक है, ये आपको सी इंटू टी ए बार से कम करना पड़ेगा आपको. डोंट डू दैट पर्टिकुलर मिस्टेक. आई डोंट थिंक अभी क्वाड्रेंट का टाइम है, बहुत क्वाड्रेंट के टाइम में पूरी एक क्लास चाहिए. ठीक है, ये आपके पास इन्वेस्टमेंट का फंक्शन दे रखा है. देन उसके बाद गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर दे रखा है, बाकी सब कुछ आपको निकाल सकते हो, सिंपल है. अब उसके बाद वो रियल मनी सप्लाई उन्होंने इंक्रीज कर दिया, उसका एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी का वर्ड. फिर इनिशियल मनी इज सेट इक्वल टू दिस, गवर्नमेंट ने इतना सेट कर दिया, तो उसके बाद पॉलिसी वो चेंज बताओ. देन बैलेंस बजट मल्टीप्लायर के अंदर चेंज बता दिया. सो फिर उसके बाद क्लासिकल अच्छा ये दूसरा पार्ट है. ठीक है, देन एक और पेपर देख लेते हैं. ये कौन सा पेपर है, ये है 2019 का रेगुलर पेपर. 2019 के रेगुलर पेपर के अंदर भी आपके पास मिलेगा था शायद से. ये रहा, देखो सेम, हर चीज सिमिलर है. एंड आपके पास इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम एंड इंटरेस्ट रेट आप निकाल सकते हो, बिल्कुल सिंपल. हाउ मच विल द इन्वेस्टमेंट बी क्राउडेड आउट, हाउ मच इन्वेस्टमेंट विल बी क्राउडेड आउट इफ गवर्नमेंट इंक्रीजेस द परचेजेस बाय 150 एंड नॉमिनल मनी सप्लाई रिमेन्स अनचेंज्ड. तो ये आपकी क्राउडिंग आउट पूछ रहा है, सिंपल. ठीक है, सो ये आप निकाल सकते हो. देन है वो एक और क्वेश्चन दे रखा है, वो लोनेबल फंड्स का है. ठीक है, देन 2018 का देख लो. ये दे रखा आपके पास, सी आ गया आपके पास, अब आपके पास आई आ गया, आपके पास जी आ गया, टी आ गया, पी आ गया, एम आ गया, एल आ गया, फुल एम्प्लॉयमेंट आ गया. इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो मैंने अभी आपसे पूछा है, फुल एम्प्लॉयमेंट आ गया. अब आपको मॉनिटरी एंड फिस्कल पॉलिसी मल्टीप्लायर, इंक्रीज इन नॉमिनल मनी सप्लाई टू अचीव फुल एम्प्लॉयमेंट. तो जो आपका आउटपुट आया है, अब आपसे पूछा जा रहा है कि ये आपका पोटेंशियल है, कितने से मनी सप्लाई इंक्रीज करें कि आपको इस लेवल पे पहुंचना है. तो ये डिफरेंस आपको निकालना होगा, कितने से मनी सप्लाई इंक्रीज करें. समझ में आया ये क्वेश्चन सबको? जैसा अभी हमने जीरो फुल जीरो क्राउडिंग आउट वाला करा था, उसका अल्टरनेटिव है. देन इंक्रीज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर दूसरा है कि अगर कितने से मैं आईएएस इंक्रीज करूं कि यहां पहुंच जाऊं. बस सिंपल. कौन है इंसान, इसको ये समझ नहीं आया. चलो कोई नहीं, अभी अभी आते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर. तो ये आपका हो गया. देन लेट मी जस्ट शो इट, शो यू जी एज वेल. जी के क्वेश्चंस भी दिखा देता हूँ आपको मैं. जी में सेम क्वेश्चन, IS, LM, values, multipliers, simple. पिछली बार का देख लो.
जो आपकी रीडिंग्स में लास्ट वाला पेपर है जरा मुझे एक बार अटैच करके भेजना, मैं एक बार वो भी आपको पास डाल दूंगा ग्रुप्स पे, ये आपका एक और क्वेश्चन आ गया, ठीक है, सेम चीज आईएस एलएम इक्विलिब्रियम, ठीक है, उससे पहले वाला देख लो, मेरा, ठीक है, और सेम फुल एम्प्लॉयमेंट आपके पास आ गया, मॉनिटरी एंड फिस्कल पॉलिसी, इंक्रीज इन मनी सप्लाई टू रीच फुल एम्प्लॉयमेंट, इंक्रीज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर टू रीच फुल एम्प्लॉयमेंट, दैट्स इट फोक्स, इससे ज्यादा टेक्निकलिटी आपके न्यूमेरिकल में आ ही नहीं सकती, कोई चाह के भी नहीं बना सकता, ठीक है, तो इसीलिए मैंने सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन इस क्वेश्चन के अंदर डाल दिए थे. नाउ दिस इज समथिंग दैट यू शुड बी एबल टू डू, देयर इज नो एक्सक्यूज एट ऑल टू मिस आउट ऑन दिस क्वेश्चन, ठीक है, बट इसके अलावा आपके पास दो न्यूमेरिकल और आएंगे पेपर के अंदर, ठीक है, एक आपके पास इन्फ्लेशन से न्यूमेरिकल जरूर आएगा, एटलीस्ट एक इन्फ्लेशन से, एक आपके पास सिंपल एडी एएस से या क्लासिकल से न्यूमेरिकल आ सकता है, और हो सकता है चौथा न्यूमेरिकल जो आ जाए वो आ जाएगा आपके पास जो जो फर्स्ट सेक्शन है डिटरमिनेशन ऑफ इनकम एंड जो आपका जीडीपी निकालना मेथड होता है वो, तो तीन से चार न्यूमेरिकल्स यू कैन एक्सपेक्ट इन योर एग्जामिनेशन, बट दिस इज द इजिएस्ट, हमें अगर आपको आता है तो टेक्निकल भी और सबसे ईजी भी है दोनों चीजें, ठीक है, देर शुड नॉट बी एनी प्रॉब्लम व्हाटसोएवर in calculating this. Now ask me agar kisi ko koi doubt hai to. Bata. Raise your hand if you have any doubt in this. Isne raise kiya hai. हाँ लाइबा पूछो सर, डज द पेपर ऑफ जीई एंड ऑनर्स डिफर्स अ लॉट और इज इट अ सिमिलर वन? सिमिलर पेपर मतलब ज्यादा ऊपर नीचे नहीं होते. इकोनॉमिक्स का पेपर कब है? इंट्रोडक्टरी मैक्रो का आई थिंक 5 या 6 में होगा, कोर पेपर्स तभी है. नहीं नहीं एक बार उनको आंसर करना है. ओह जस्ट अ सेकंड फोक्स. Yes, folks, sorry. Okay. So, yes, go ahead. So, can someone answer cover paper? 8th August. 8th August. August को ये पेपर जब आ जाएगा तो I will send you the paper GE वालों के लिए, you can attend that paper as well. So I'll add it. Any other doubt, folks, for this? Now the other portions that you should definitely do in your, especially इस वाले section के अंदर, you should know policy mix क्या होता है. You should know बैलेंस बजट मल्टीप्लायर, ठीक है, यू शुड नो स्लोप्स और उनका इम्पैक्ट, ISLM उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है इक्विलिब्रियम पे, यू शुड नो द क्वाड्रेंट्स विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, 1, 2, 3, 4 ये क्वाड्रेंट्स क्या क्या हैं, इसका क्या वो है, ठीक है, एंड लास्टली
क्या कहते हैं इन्वेस्टमेंट सब्सिडी। आई थिंक इससे ज्यादा आपको फोर्थ यूनिट में और कोई क्वेश्चन नहीं आना चाहिए। दिस शुड कवर द इंटायर फोर्थ, आई मीन ये जो किनीजन वाले पोर्शन हैं। उसके बाद क्लासिकल से तो डेफिनेटली देर विल बी वन क्वेश्चन। क्लासिकल से चैप्टर फोर ये आपके कोर्स में है क्योंकि इस पे क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। सो ISLM के फॉर्मूला मैं एक पेज दे दूंगा जिसके अंदर, जैसे मैं इकोनोमेट्रिक्स का देता हूँ वैसे मैं एक पेज बना दूंगा आपके फॉर्मूलाज का, यू कैन नोट देम डाउन, ठीक है। सो क्लासिकल का चैप्टर नंबर फोर फ्रॉयन वेरी इंपॉर्टेंट, एंड चैप्टर नंबर थ्री दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो चैप्टर नंबर फोर आई विल रिकॉर्ड अ वीडियो, मैं एक ऑनलाइन सेशन लूंगा कमिंग वीक में, आफ्टर वेडनेसडे आई विल प्रॉब्ली टेक अ सेशन एंड देन यू कैन अटेंड दो दैट सेशन, जिसके अंदर मैं वो चैप्टर पूरा कंप्लीट कराऊंगा। बट आपको वो चैप्टर तभी समझ में आएगा जब आपने चैप्टर थ्री पढ़ा हुआ होगा, नहीं तो आपको नहीं समझ में आने वाला। एंड इट विल ऑल्सो बी देयर ऑन यूट्यूब, यू कैन वॉच इट देयर एज वेल। एंड फाइनली देन आपका इन्फ्लेशन और हाइपर इन्फ्लेशन इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, यू शुड कवर दैट अप। उससे एक न्यूमेरिकल यूजली आता ही आता है, एंड जो फर्स्ट यूनिट से जो आपका आउटपुट न्यूमेरिकल आएगा। अच्छा, बॉन्ड्स इंपॉर्टेंट है, एक आर्टिकल मैं आपको भेज दूंगा, अपने क्लास को भेजा था, एक बॉन्ड को अंडरस्टैंड करने का, प्रेजेंट वैल्यू मतलब बॉन्ड को रेट ऑफ इंटरेस्ट के बीच में जो रिलेशन है, दैट इज अनदर इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट दैट यू नीड टू कवर, ठीक है। सो यू कैन अटेंड दोज सेशंस एंड अराउंड आई थिंक अराउंड फोर्थ मेरे पास, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स आए थे, आई थिंक मैंने उनको फोर्थ बोला था, ठीक है, फोर्थ या सिक्स्थ के अराउंड आई थिंक आई माइट हैव वन ऑनलाइन सेशन, वन ऑफलाइन सेशन, ठीक है। सो आई विल पुट इन ऑन द ग्रुप वो ऑफलाइन सेशन जो है, जस्ट इन केस इफ यू गाइज आर इंटरेस्टेड यू कैन अटेंड दैट सेशन एज वेल। बट दैट सेशन इज, दैट विल बी अ मैराथन सेशन फॉर 6-7 आवर्स, जिसके अंदर आई विल कवर मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, बट अज्यूमिंग कि आपको आपने कुछ पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो आई कैन अश्योर कि यू कैन गेट समवेयर अराउंड 8.0, बट आई एम अज्यूमिंग दैट यू वुड हैव स्टडीड समथिंग और द अदर, ठीक है। जीरो एक्सपेक्टेशन से यू कांट एंटर दोज सेशंस, सो जीरो एक्सपेक्टेशन से भी मतलब एटलीस्ट फोर्थ यूनिट तो अगर आप जीरो से भी शुरू कर दोगे देन ऑल्सो दैट आई कैन डू, बट बाकी सारे सेशंस के लिए बाकी सारे उसके लिए यू नीड टू हैव सम काइंड ऑफ बैकग्राउंड। यस, सिनरेज पे क्वेश्चन आता है, यूजली पास्ट ईयर्स में भी क्वेश्चन आया हुआ है, तो यू नीड टू डू दैट टॉपिक, ठीक है। सो आई थिंक अराउंड सेवेंथ आपका सिक्स्थ को या फिफ्थ को I will have one offline session on macroeconomics. Okay. So that you can attend if you want. Yes, Akshita, pucho questions. Sir, my audio. Sir, first of all, जो 2021 का eco honors का paper था, उसमें money supply is given. तो और प्राइस दे रखा है, तो इन दैट केस वी वोंट डिवाइडेड बाय 2 बिकॉज़ मनी सप्लाई दी है ना, एम थोड़ी दिया हुआ है, नहीं वो नॉमिनल मनी सप्लाई दे रखा है, प्राइस से डिवाइड करोगे उसको, जो एम दे रखा है वो मनी सप्लाई दे रखा है, वो नॉमिनल मनी सप्लाई दे रखा है। अगर एम 1000 दे रखा है और मनी प्राइस 2 दे रखा है, तो मनी सप्लाई जो है रियल मनी सप्लाई जो है 500। ओके, and sir, one more thing. Can you explain this question again? Increase in government expenditure or nominal supply of money, full employment achievement. वो question है कि आपका output suppose यहाँ 5000 है और यहाँ पर मेरे पास full employment का policy mix वाला question है ये, और ये आपका 10,000 है, तो मैं कितने से अपना IAS जो है वो ILM जो है वो शिफ्ट करूं, कि कितने से मैं अपना LM शिफ्ट करूं कि मैं जो इतना मेरा इक्विलिब्रियम यहां पहुंचा है, तो 5000 वही आपको 5000 इज इक्वल टू गामा इनटू बी बाय एच इनटू चेंज इन एम बार बाय पी बार, ये निकालना है, इससे डिवाइड कर दोगे तो आपके पास ये आ जाएगा। और दूसरा पार्ट है कि कितने से मैं फिस्कल पॉलिसी चेंज करूं कि मैं यहां पहुंच जाऊं,
तो उसके लिए मुझे वो निकालना है कि 5000 इज इक्वल टू गामा इनटू चेंज इन ए बार, तो गामा से डिवाइड कर दोगे तो आपको ए बार मिल जाएगा, कितने समय ए बार चेंज करूंगा कि यहाँ पहुंच। दिस इज व्हाट इट इज आस्किंग, दिस इज अ क्वेश्चन राइट आउट ऑफ पॉलिसी मिक्स। क्लियर फोक्स? सो लेट्स सी नेक्स्ट, अभी वीक में अब हम थर्सडे को प्रॉब्ली वील मीट फॉर चैप्टर नंबर 4, एंड दोज आई पुट आउट अ फॉर्म इफ वी हैव अराउंड 50-60 स्टूडेंट्स टेकिंग अप द ऑफलाइन सेशन, वी कैन हैव एन ऑफलाइन सेशन near north campus or near south campus, wherever more students are comfortable. Okay, so thank you very much folks, and I wish you all the best. See you, good night, bye bye.